नमस्कार, आप देख रहे हैं ज्योति दर्पण न्यूज यूपी। आप देख रहे हैं इस वक्त की बड़ी खबर। भारी मूसलाधार बारिश के साथ कड़क रही बिजली, एक युवक पर गिरी। सुबह पेट्रोल पंप से जा रहा था युवक अपने घर। अचानक रास्ते में युवक पर गिरी बिजली। अचानक बिजली गिरने से युवक हुआ घायल। मौके पर मौजूद ग्रामीणों ने बिजली गिरने की सूचना दी पेट्रोल पंप पर। पेट्रोल पंप के कर्मचारी मौके पर पहुंचकर घायल चौकीदार को अपनी गाड़ी से इलाज के लिए पीलीभीत ले गए। पीलीभीत के थाना बरखेड़ा क्षेत्र की करोड़ चौकी के शहपुरा पेट्रोल पंप व ईंट भट्टा के पास की है घटना। पीलीभीत से सुशील जायसवाल की रिपोर्ट।